नागर मुकुल जी प्लीज पिक अप द कॉल। नागर मुकुल जी आपका फ़ोन आया है, प्लीज़ थोड़ी सी टाइम निकल कर फ़ोन को रिसीव करें और बात करें। मिस्टर नागर बॉस प्लीज़ पिक अप द कॉल। नागर मुकुल बॉस प्लीज़ अपना फ़ोन को रिसीव करें और बात करें। अर्जेंट बात करनी है, आपके भैया फ़ोन कर रहे हैं। नागर मुकुल जी प्लीज़ पिक अप द कॉल प्लीज़।